हेलो फ्रेंड्स। आज हम जा रहे हैं घूमने हमारे कमांडो के साथ और ये रही हमारी छोटी वैन। हम जा रहे थे और हमारे सामने बहुत बड़ा मगरमच्छ आ गया। धीरे धीरे हमारे सामने आ गया। अरे, हमारे पीछे से भी दो मगरमच्छ आ गए और उन्होंने हमारा पिछले वाला टायर खाना चालू कर दिया है। हम नीचे उतरेंगे तो ये हमें काट कर खा जाएंगे, इसलिए हम नहीं नीचे उतरेंगे। मगरमच्छों ने हमें चारों तरफ से घेर लिया है। अभी हमें प्रोटेक्शन बुलाना पड़ेगा, हमारे दोस्तों को बुलाना होगा। तो हम हमारे चारों दोस्तों को ले बुलाया है। ये देखिए, हमारे चारों दोस्त निकल चुके हैं। पहला हमारा दोस्त जा रहा है मिलिट्री वैन लेकर और सारे कमांडो लेकर प्रोटेक्शन के लिए। और हमारा दूसरा दोस्त भी जा रहा है एम्बुलेंस घायल सिपाहियों को लेने के लिए। और डराने के लिए हमारा ग्रीन गो गाड़ी भी जा रही है। और एक गाड़ी जा रही है, हमारी डंपर भी जा रहा है मगरमच्छों को डराने के लिए। ये देखो, चारों तरफ से मगरमच्छों ने हमारी छोटी वैन को पकड़ लिया है और हमारी बड़ी वैन आ चुकी है पीछे से। और हमारी डंपर भी आ चुका है यहाँ से। अरे, और हमारी ग्रीन गो गाड़ी भी आ चुकी है मगरमच्छ को डराने के लिए। ये देखो कैसी डरा रही है। अरे यार, आगे वाले मगरमच्छ को कौन डरा। अरे, हमारी एम्बुलेंस भी आ चुकी है आगे वाले मगरमच्छ को डराने के लिए। मगरमच्छ तो सारे डर चुके हैं क्योंकि मगरमच्छ को भी हमने चारों तरफ से घेर लिया है। ये देखो कैसे घेर लिया है हमने मगरमच्छों को चारों तरफ से। मगरमच्छ अभी डर चुके हैं हमारी तीनों वैन से और कमांडोज से। ये देखो, आगे आगे वाला मगरमच्छ तो खाने के लिए चालू किया हुआ था। ये देखो, हमारी ग्रीन गो गाड़ी, एम्बुलेंस, हमारी डंपर, सब गाड़ियाँ आ चुकी है और मगरमच्छ को डरा रही है। अभी सब मगरमच्छ डर चुके होंगे। अरे, ये क्या, मगरमच्छ तो अभी धीरे धीरे भाग रहे हैं। हमारी छोटी वैन को छोड़कर भाग रही है और सारे मगरमच्छ भाग चुके हैं। और हमारी बड़ी वाली वैन भी जा चुकी है। हमारी एम्बुलेंस भी जा चुकी है और हमारी डंपर भी जा चुका है और हमारी ग्रीन गो गाड़ी भी जा चुकी है। फाइनली हमारी छोटी वैन कमांडोज को लेकर घूमने जा रही है। अभी नहीं आगे जाएगी वो, अभी फ़िलहाल वापस आ रही है और उसके पीछे हमारी बड़ी वाली वैन कमांडोज के साथ उसके पीछे जा रही है उसके प्रोटेक्शन के लिए। और बाकी की गाड़ियाँ भी उसके पीछे पीछे जाने वाली है। ये देखिए, एम्बुलेंस भी आ चुकी है पीछे से और हमारी दूसरी गाड़ी ग्रीन गो गाड़ी भी आ चुकी है पीछे से। फाइनली हमारी छोटी वैन सेफुली आ चुकी है पार्किंग में और उसके पीछे हमारी बड़ी वाली कमांडोज वैन भी आ चुकी है और हमारे कमांडोज विन हो गए हैं और हमारी एम्बुलेंस भी आ चुकी है और हमारी ग्रीन गो गाड़ी भी आ चुकी है पार्किंग में फ़िलहाल और हमारी डंपर भी आ चुकी है। फाइनली हमारी सब गाड़ियाँ आ चुकी है। थैंक यू।